जब गीतकार मर गया चांद रोने आया, चांदनी मचलने लगी कफन बन जाने को। मलयालिन ने शव को कंधों पर उठा लिया, वन ने भेजे चंदन श्रीखंड जलाने को। सूरज बोला यह बड़ी रोशनी वाला था, मैं भी न जिसे भर सका कभी उजियाली से। रंग दिया आदमी के भीतर की दुनिया को इस गायक ने अपने गीतों की लाली से। बोला बूढ़ा आकाश, ध्यान जब यह धरता, मुझमें यौवन का नया वेग जग जाता था। इसके चिंतन में डुबकी एक लगाते ही तन कौन कहे, मन भी मेरा रंग जाता था। देवों ने कहा बड़ा सुख था इसके मन की, गहराई में डूबने और उतराने में। माया बोली मैं कई बार थी भूल गई, अपने को गोपन भेद इसे बतलाने में। योगी था बोला सत्य भागता मैं फिरता, यह जाल बढ़ाई हुए दौड़ता चलता था। जब जब लेता यह पकड़ और हंसने लगता, धोखा देकर मैं अपना रूप बदलता था। मर्दों को आई याद बांकपन की बातें, बोले जो हो आदमी बड़ा अलबेला था। जिसके आगे तूफान अदब से झुकते हैं, उसको भी इसने अहंकार से झेला था। नारियां बिलखने लगी बांसुरी के भीतर, जादू था कोई अदा बड़ी मतवाली थी। गर्जन में भी थी नमी, आग से भरे हुए गीतों में भी कुछ चीज रुलाने वाली थी। वे बड़ी बड़ी आंखें आंसू से भरी हुई, पानी में जैसे कमल डूब उतराता हो। वह मस्ती में झूमते हुए उसका आना, मानो अपना ही तनय झूमता आता हो। चिंतन में डूबा हुआ सरल भोला भाला, बालक था कोई पुरुष दिव्य अवतारी था। तुम तो कहते हो मर्द, मगर मन के भीतर यह कलावंत हमसे भी बढ़कर नारी था। चुपचाप जिंदगी भर इसने जो जुल्म सहे, उतना नारी भी कहाँ मौन हो सहती है। आंखों के आंसू मन के भेद जता जाते, कुछ सोच समझ जिह्वा चाहे चुप रहती है। पर इसे नहीं रोने का भी अवकाश मिला, सारा जीवन कट गया आग सुलगाने में। आखिर वह भी सो गया जिंदगी ने जिसको था लगा रखा सोतों को छेड़ जगाने में। बेबसी बड़ी उन बेचारों की क्या कहिए, चुपचाप जिन्हें जीवन भर जलना होता है। ऊपर नीचे द्वेषों के कुंत तने होते, बचकर उनको बेदाग निकलना होता है। जाओ कभी जाओ, मिला तुम्हें जो कुछ हमसे, दानी को उसके सिवा नहीं कुछ मिलता है। चुन चुन कर हम तोड़ते वही टहनी केवल, जिस पर कोई अपरूप कुसुम आ खिलता है। विष के प्याले का मोल और क्या हो सकता, प्रेमी तो केवल मधुर प्रीत ही देता है। कवि को चाहे संसार भेंट दे जो, लेकिन बदले में वह निष्कपट गीत ही देता है। आवरण गिरा जगती की सीमा शेष हुई, अब पहुंच नहीं तुम तक इन हाहाकारों की। नीचे की महफिल उजड़ गई ऊपर कल से, कुछ और चमक उठेगी सभा सितारों की। कौन है अंकुश इसे मैं भी नहीं पहचानता हूं, पर सरोवर के किनारे कंठ में जो जल रही है, उस तृषा उस वेदना को जानता हूं। आग है कोई नहीं जो शांत होती, और खुलकर खेलने से भी निरंतर भागती है। रूप का रसमय निमंत्रण, या कि मेरे ही रुधिर की वनी मुझको शांत से जीने न देती। हर घड़ी कहती उठो, इस चंद्रमा को हाथ से धरकर निचोड़ो। पान कर लो यह सुधा, मैं शांत होंगी, अब नहीं आगे कभी उद्भ्रांत होंगी। किंतु रस के पात्र पर ज्यों ही लगाता हूं अधर को, घूंट या दो घूंट पीते ही न जाने किस अतल से नाद है आता। अभी तक भी न समझा, दृष्टि का जो पेय है वह रक्त का भोजन नहीं है, रूप की आराधना का मार्ग आलिंगन नहीं है। टूट गिरती हैं उमंगें, बाहुओं का पाश हो जाता शिथिल है। अब प्रतिभ में फिर उसी दुर्गम जलधि में डूब जाता, फिर वही उद्विग्न चिंतन, फिर वही पृच्छा चिरंतन। रूप की आराधना का मार्ग आलिंगन नहीं तो और क्या है। स्नेह का सौंदर्य को उपहार, रस चुंबन नहीं तो और क्या है। रक्त की उत्तप्त लहरों की परिधि के पार, कोई सत्य हो तो चाहता हूं भेद उसका जान लूं।
पंथ हो सौंदर्य की आराधना का व्योम में यदि शून्य की उस रेख को पहचान लूं, पर जहां तक भी उड़ूं इस प्रश्न का उत्तर नहीं है। मृत्यु महदाकाश में ठहरे कहां पर, शून्य है सब, और नीचे भी नहीं संतोष, मिट्टी के हृदय से दूर होता ही कभी अंबर नहीं है। इस व्यथा को झेलता आकाश की निस्सीमता में घूमता फिरता विकल विभ्रांत, पर कुछ भी न पाता। प्रश्न जो करता गगन की शून्यता में गूंज कर सब ओर मेरे ही श्रवण में लौट आता। और इतने में मही का गान फिर देता सुनाई, हम वही जग हैं जहां पर फूल खिलते हैं, दूब है शैया हमारे देवता की, पुष्प के वे कुंज मंदिर हैं जहां शीतल हरित एकांत मंडप में प्रकृति के कंटकित युवती युवक स्वच्छंद मिलते हैं। इन कपोलों की ललाई देखते हो, और अधरों की हंसी यह कुंद सी, जूही कली सी, गौर चंपक यष्ट सी यह देहश्लथ पुष्पाभरण से स्वर्ण की प्रतिमा कला के स्वप्न सांचे में ढली सी। यह तुम्हारी कल्पना है, प्यार कर लो। रूप सी नारी प्रकृति का चित्र है सबसे मनोहर। ओ गगनचारी, यहाँ मधुमास छाया है, भूमि पर उतरो, कमल कर्पूर कुमकुम से कुटज से इस अतुल सौंदर्य का श्रृंगार कर लो। गीत आता है मही से या कि मेरे ही रुधिर का राग, यह उठता गगन में, बुलबुलों सी फूटने लगती मधुर स्मृतियां हृदय में। याद आता है मदिर उल्लास में फूला हुआ बन, याद आते हैं तरंगित अंग के रोमांच कंपन, स्वर्ण वर्णा वल्लरी में फूल से खिलते हुए सुख। याद आता है निशा के ज्वार में उन्माद का मुख। कामनाएं प्राण को हिलकोरती हैं, चुंबनों के चिन्ह जग पड़ते त्वचा में, फिर किसी का स्पर्श पाने को तृषा चीत्कार करती। मैं न रुक पाता कहीं, फिर लौट आता हूं पिपासित, शून्य से साकार सुषमा के भुवन में, युद्ध से भागे हुए उस वेदना विवल युवक सा, जो कहीं रुकता नहीं, बेचैन जा गिरता अकुंठित तीर सा सीधे प्रिया की गोद में। चूमता हूं धूप को, जल को, प्रसूनों पल्लवों को, वल्लरी को बाह भर उर्से लगाता हूं। बालकों सा मैं तुम्हारे वक्ष में मुंह को छिपाकर नींद की निस्तब्धता में डूब जाता हूं। नींद जल का स्रोत है, छाया सघन है, नींद श्यामल मेघ है, शीतल पवन है। किंतु जगकर देखता हूं, कामनाएं वर्तिका सी बल रही हैं, जिस तरह पहले पिपासा से विकल थीं, प्यास से आकुल अभी भी जल रही हैं। रात भर मानो उन्हें दीपक सदृश जलना पड़ा हो, नींद में मानो किसी मर्देश में चलना पड़ा हो। फिर क्षुधित कोई अतिथि आवाज देता, फिर अधर पुट खोजने लगते अधर को, कामना छूकर त्वचा को फिर जगाती है, रेंगने लगते सहस्रों सांप सोने के रुधिर में, चेतना रस की लहर में डूब जाती है। और तब सहसा न जाने ध्यान खो जाता कहां पर, सत्य ही रहता नहीं यह ज्ञान, तुम कविता कुसुम या कामिनी हो। आरती की ज्योति को भुज में समेटे मैं तुम्हारी ओर अपलक देखता एकांत मन में, रूप के उद्गम अगम का भेद गुनता हूं। सांस में सौरभ, तुम्हारे वर्ण में गायन भरा है, सींचता हूं प्राण को इस गंध की भीनी लहर से, और अंगों की विभा की वीचियों से एक होकर मैं तुम्हारे रंग का संगीत सुनता हूं। और फिर यह सोचने लगता, कहां किस लोक में हूं, कौन है यह वन सघन हरियालियों का, झूमते फूलों लचकती डालियों का, कौन है यह देश जिसकी स्वामिनी मुझको निरंतर वारुणी की धार से नहला रही है, कौन है यह जग समेटे अंक में ज्वालामुखी को चांदनी चुमकार कर बहला रही है। कौमुदी के इस सुनहरे जाल का बल तौलता हूं, एक पल उड्डीन होने के लिए पर खोलता हूं, पर प्रभंजन मत है इस भांति रस आमोद में, उड़ न सकता लौट गिरता है कुसुम की गोद में, टूटता तोड़े नहीं यह किस लयों का दाम, फूलों की लड़ी जो बंद गई खुलती नहीं है, कामनाओं के झकोरे रोकते हैं राह मेरी, खींच लेती है तृषा पीछे पकड़ कर बाह मेरी। सिंधु सा उद्दाम अपरंपार मेरा बल कहाँ है,
गूंजता जिस शक्ति का सर्वत्र जय जयकार, उस अटल संकल्प का संबल कहाँ है। यह शिला सा वक्ष, ये चट्टान सी मेरी भुजाएं, सूर्य के आलोक से दीपित समुन्नत भाल, मेरे प्राण का सागर अगम उत्ताल उच्छल है। सामने टिकते नहीं वनराज, पर्वत डोलते हैं, कांपता है कुंडली मारे समय का व्याल, मेरी बाह में मारुत गरुड़ गजराज का बल है। मर्त्य मानव की विजय का तूर्य हूं मैं, उर्वशी अपने समय का सूर्य हूं मैं। अंधतम के भाल पर पावक जलाता हूं, बादलों के शीस पर चंदन चलाता हूं, पर न जाने बात क्या है। इंद्र का आयुध पुरुष जो झेल सकता है, सिंह से बाहें मिलाकर खेल सकता है, फूल के आगे वही असहाय हो जाता, शक्ति के रहते हुए निरुपाय हो जाता। बिद्ध हो जाता सहज बंकिम नयन के बाण से, जीत लेती रूप सी नारी उसे मुस्कान से। मैं तुम्हारे बाण का बींधा हुआ खग, वक्ष पर धर शीश मरना चाहता हूं। मैं तुम्हारे हाथ का लीला कमल हूं, प्राण के सर में उतरना चाहता हूं। कौन कहता है तुम्हें मैं छोड़कर आकाश में विचरण करूंगा। बाहुओं के इस वलय में गात्र ही बंदी नहीं है, वक्ष के इस तल्प पर सोती न केवल देह, मेरे व्यग्र व्याकुल प्राण भी विश्राम पाते हैं। मर्त्य नर को देवता कहना मृषा है, देवता शीतल मनुजंगार है। देवताओं की नदी में ताप की लहरें न उठती, किंतु नर के रक्त में ज्वालामुखी हुंकारता है। घूर्णियां चिंगारियों की नाचती हैं, नाचते उड़कर दहन के खंड पत्तों से हवा में मानवों का मन गले पिघले अनल की धार है। चाहिए देवत्व, पर इस आग को धर दूं कहां पर, कामनाओं को विसर्जित व्योम में कर दूं कहां पर। वन्य का बेचैन यह रसकोश बोलो कौन लेगा, आग के बदले मुझे संतोष बोलो कौन देगा। फिर दिशाएं मौन, फिर उत्तर नहीं है। प्राण की चिरसंगिनी यह वन्य, इसको साथ लेकर भूमि से आकाश तक चलते रहो। मर्त्य नर का भाग्य, जब तक प्रेम की धारा न मिलती, आप अपनी आग में जलते रहो। एक ही आशा मरुस्थल की तपन में, ओ सजल कादम्बिनी सिर पर तुम्हारी छां है। एक ही सुख है और स्थल से लगा हूं, ग्रीव के नीचे तुम्हारी बाह है। इन प्रफुल्लित प्राण पुष्पों में मुझे शाश्वत शरण दो, गंध के इस लोक से बाहर न जाना चाहता हूं। मैं तुम्हारे रक्त के कण में समाकर प्रार्थना के गीत गाना चाहता हूं। वर्षों तक वन में घूम घूम, बाधा विघ्नों को चूम चूम, सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर। सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम। रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असिन उठाएंगे। दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका। उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। यह देख गगन मुझमें लय है, यह देख पवन मुझमें लय है। मुझमें विलीन झंकार सकल, मुझमें लय है संसार सकल। अमृत फूलता है मुझमें, संहार झूलता है मुझमें। उदयाचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वक्षस्थल विशाल। मुझ परद बंध को घेरे हैं, मैनाक मेरु पग मेरे हैं। दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकर, सब हैं मेरे मुख के अंदर। दृग हो तो दृश्य अकांड देख, मुझमें सारा ब्रह्मांड देख। चर अचर जीव, जग क्षर अक्षर, नश्वर मनुष्य, सुरजाति अमर।
शतकोटि सूर्य शतकोटि चंद्र शतकोटि सरत सर सिंधु मंद्र शतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश शतकोटि जिष्णु जलपति धनेश शतकोटि रुद्र शतकोटि काल शतकोटि दंडधर लोकपाल। जंजीर बढ़ाकर साध इन्हें, हाँ हाँ दुर्योधन बांध इन्हें। भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख। यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत का रण। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख। मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। जिह्वा से कढ़ती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन्म पवन। पर जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर। मैं जभी मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। बांधने मुझे तो आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन। सूने को साध न सकता है, वह मुझे बांध कब सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना। तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय या की मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वन्य प्रखर। फन शेषनाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विश्वाण बूंद से छूटेंगे। वायस श्रृगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुज के फूटेंगे। आखिर तू भूशाई होगा, हिंसा का पर दाई होगा। थी सभा सन्न सब लोग डरे, चुप थे आथे बेहोश पड़े। केवल दो नर न अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। करजोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रणगर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर, ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, शमदम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा, हाय अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विषव्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी कौरव को भारी है, मत गई मूढ़ की मारी है। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्शन विषण बिललाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने। तो शांति नहीं जल सकती है, समराग्नि अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुक्ष का प्रथम लाल। बनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। शरचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर, पाप प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, हैं जहां 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे।
पदत्राण भीम पहनाएगा, धर्मादिप चंवर डुलाएगा, पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आहा, क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे, खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी, रण अनायास रुक जाएगा, कुरराज स्वयं झुक जाएगा, संसार बड़े सुखमय होगा, कोई न कहीं दुखमय होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ, यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को तजरण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है। दिन मन से सुनकर वही कथा, मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मन यह सोचा करता हूँ, कैसी होगी वह माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल। धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है, सेवती मास दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, जाती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण, आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह नहीं नारी कुलपाली थी, सर्पिणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका हिय था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था, गोदी में आग लगा करके, मेरा कुलवंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने, वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौं मुझ पर तनी रही, कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलीन, जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था, सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुध ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पांच तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली, कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर, नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषव्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वही तजूं किसको। हे कृष्ण, जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए।
कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने मां का कर्म किया, पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नवजन्म दिया उसने। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य है सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर, ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यद जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वह यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डरकर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्याग शील जप योग दान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य। सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता नकुल किनारा है। ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव यह सुयश सुयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता न छत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब उसे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचलूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मत मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो अलग खड़ा कटवाता है। खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बांह गही मैंने, जिस तरु की छाह गही मैंने। उस पर नवार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तोल सकता है धन। धरती की तो है क्या बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ। उसको भी न्योछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों पर धर दूं। सिर लिए स्कंध पर चलता हूं, उस दिन के लिए मैं चलता हूं। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है।
कुरुराज चाहता मैं कब हूं, साम्राज्य चाहता मैं कब हूं। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूं, धन को मैं धूल समझता हूं। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूं केवल, दान की देव सरिता निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव। चिंता प्रभूत अत्यल्पहास, कुछ चाक चिक्य कुछ क्षण विलास। पर वह भी यदि गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रासादों के कनकाभ शिखर, होते कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता है वह कहीं पहाड़ों में, शैलों की फटी दरारों में। होकर समृद्ध सुख के अधीन, मानव होता नित तपक क्षीण। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बने सुमधुर कोमल। पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आतप अंधड़ में जिए बिना। वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावातों में, पीते जो वारि प्रपातों में। सारा आकाश अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका। वे ही फणिबंध छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विध उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिपाश काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती हैं। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं कि समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अवसेर नहीं कीजिए केशव। धनु की डोरी तन जाने दें, संग्राम तुरंत ठन जाने दें। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबा रहिए। वे इसे जान यद पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूटवे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हों सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। रण में ही अब दर्शन होगा, शर से चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नभ में विहरें, भूतल में दिव्य प्रकाश भरें। रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शतबार धन्य, तुझसा न मित्र कोई अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान। लोहे के पेड़ हरे होंगे, तू गान प्रेम का गाता चल। नम होगी यह मिट्टी जरूर, आंसू के कण बरसाता चल। सिसकियों और चीत्कारों से जितना भी हो आकाश भरा, कंकालों का हो ढेर, खप्परों से चाहे हो पटी धरा। आशा के स्वर का भार पवन को लेकिन लेना ही होगा। जीवित सपनों के लिए मार्ग मुर्दों को देना ही होगा। रंगों के सातों घट उंडेल, यह अंधियाली रंग जाएगी। उषा को सत्य बनाने को जावक नभ पर छितराता चल।
आदर्शों से आदर्श भिड़े, प्रज्ञा प्रज्ञा पर टूट रही, प्रतिमा प्रतिमा से लड़ती है, धरती की किस्मत फूट रही। आवर्तों का है विषम जाल, निरुपाय बुद्धि चकराती है, विज्ञान यान पर चढ़ी हुई सभ्यता डूबने जाती है। जब जब मस्तिष्क जयी होता, संसार ज्ञान से जलता है, शीतलता की है राह हृदय, तू यह संवाद सुनाता चल। सूरज है जग का बुझा बुझा, चंद्रमा मलिन सा लगता है, सबकी कोशिश बेकार हुई, आलोक न इनका जगता है। इन मलिन ग्रहों के प्राणों में कोई नवीन आभा भर दे, जादूगर अपने दर्पण पर घिसकर इनको ताजा कर दे। दीपक के जलते प्राण दिवाली तभी सुहावन होती है, रोशनी जगत को देने को अपनी अस्थियां जलाता चल। क्या उन्हें देख विस्मित होना जो हैं अलमस्त बहारों में, फूलों को जो है गूंथ रहे सोने चांदी के तारों में। मानवता का तू विप्र, गंध छाया का आदि पुजारी है, वेदना पुत्र तू तो केवल जलने भर का अधिकारी है। ले बड़ी खुशी से उठा सरोवर में जो हंसता चांद मिले, दर्पण में रचकर फूल मगर उसका भी मोल चुकाता चल। काया की कितनी धूमधाम, दो रोज चमक बुझ जाती है, छाया पीती पीयूष मृत के ऊपर ध्वजा उड़ाती है। लेने दे जग को उसे ताल पर जो कलहंस मचलता है, तेरा मराल जल के दर्पण में नीचे नीचे चलता है। कनकाभ धूल झर जाएगी, ये रंग कभी उड़ जाएंगे, सौरभ है केवल सार उसे तू सबके लिए जुगाता चल। क्या अपनी उनसे होड़, अमरता की जिनको पहचान नहीं, छाया से परिचय नहीं, गंध के जग का जिनको ज्ञान नहीं, जो चतुर चांद का रस निचोड़ प्यालों में ढाला करते हैं, भट्ठियां चढ़ाकर फूलों से जो इत्र निकाला करते हैं। ये भी जागेंगे कभी मगर आधी मनुष्यता वालों पर, जैसे मुस्काता आया है वैसे अब भी मुस्काता चल। सभ्यता अंग पर क्षत कराल, यह अर्धमानवों का बल है, हम रोक कर भरते उसे, हमारी आंखों में गंगा जल है। शूली पर चढ़ा मसीहा को वे फूले नहीं समाते हैं, हम शव को जीवित करने को छायापुर में ले जाते हैं। भीगी चांदनियों में जीता जो कठिन धूप में मरता है, उजियाली से पीड़ित नर के मन में गोधूली बसाता चल। यह देख नई लीला उनकी, फिर उनने बड़ा कमाल किया, गांधी के लोहू से सारे भारत सागर को लाल किया। जी उठे राम, जी उठे कृष्ण, भारत की मिट्टी रोती है, क्या हुआ कि प्यारे गांधी की यह लाश न जिंदा होती है। तलवार मारती जिन्हें, बांसुरी उन्हें नया जीवन देती, जीवनी शक्ति के अभिमानी यह भी कमाल दिखलाता चल। धरती के भाग हरे होंगे, भारती अमृत बरसाएगी, दिन की कराल दाहकता पर चांदनी सुशीतल छाएगी। ज्वालामुखियों के कंठों में कलकंठी का आसन होगा, जलदों से लदा गगन होगा, फूलों से भरा भुवन होगा। बेजान यंत्र विरचित गूंगी मूर्तियां एक दिन बोलेंगी, मुंह खोल खोल सबके भीतर शिल्पी तू जीभ बिठाता चल। हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में कनक सदृश तपकर वीरत्व लिए कुछ और प्रखर, नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, शूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। मुख से न कभी उफ कहते हैं, संकट का चरण न कहते हैं,
जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरत नित रहते हैं, शूलों का मूल नसाने को, बड़ खुद विपत्ति पर छाने को। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके वीर नर के मग में। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़। मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुड़ बड़े एक से एक प्रखर हैं छिपे मानवों के भीतर। मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं बह पाता है। पीसा जाता जब इक्षुदंड, झरती रस की धारा अखंड। मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती ललनाओं का सिंगार। जब फूल पिरोए जाते हैं, हम उनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ। अतुलित यश क्रेता कौन हुआ, नवधर्म प्रणेता कौन हुआ। जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं, सोते से हमें जगाते हैं। मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झंझोरते हैं पल पल। सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं हमें जगाकर ही। वाटिका और वन एक नहीं, आराम और रण एक नहीं। वर्षा अंधड़ आतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड। वन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में शाल न मिलते हैं। कंकरियां जिन्हें सेज सुघर, छाया देता केवल अंबर। विपदाएं दूध पिलाती हैं, लोरी आंधियां सुनाती हैं। जो लाक्षागृह में जलते हैं, वे ही शूरमा निकलते हैं। बढ़कर विपत्तियों पर छाजा, मेरे किशोर मेरे ताजा। जीवन का रस छन जाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे। तू स्वयं तेज भयकारी है, क्या कर सकती चिंगारी है। किरचों पर कोई नया स्वप्न ढोते हो, किस नई फसल के बीज वीर बोते हो। दुर्दांत दस्य को सेल हूलते हैं हम, यम की दंशरा से खेल झूलते हैं हम। वैसे तो कोई बात नहीं कहने को, हम टूट रहे केवल स्वतंत्र रहने को। सामने देश माता का भव्य चरण है, जिह्वा पर जलता हुआ एक बस प्रण है। काटेंगे अरिका मुंड के स्वयं कटेंगे, पीछे परंतु सीमा से नहीं हटेंगे। फूटेंगी खर निर्झरी तप्त कुंडों से, भर जाएगा नगराज रुंड मुंडों से। मांगेगी जो रणचंडी भेंट चढ़ेगी, लाशों पर चढ़कर आगे फौज बढ़ेगी। पहली आहुत है अभी यज्ञ चलने दो, दो हवा देश की आग जरा जलने दो। जब हृदय हृदय पावक से भर जाएगा, भारत का पूरा पाप उतर जाएगा। देखोगे कैसा प्रलय चंड होता है, असिवंत हिंद कितना प्रचंड होता है। बाहों से हम अम्बुद अगाध थाहेंगे, धंस जाएगी ये धरा अगर चाहेंगे। तूफान हमारे इंगित पर ठहरेंगे, हम जहां कहेंगे मेघ वहीं गहरेंगे। जो असुर हमें सुर समझ आज हंसते हैं, वंचक श्रगाल भूंकते सांप डसते हैं। कल यही कृपा के लिए हाथ जोड़ेंगे, भ्रकुटी विलोक दुष्टता द्वंद छोड़ेंगे। गरजो अंबर को भरो रणोच्चारों से, क्रोधांध रोर आंखों से हुंकारों से। यह आग मात्र सीमा की नहीं लपट है, मूढ़ो स्वतंत्रता पर ही यह संकट है। जातीय गर्व पर क्रूर प्रहार हुआ है, माँ के किरीट पर ही यह वार हुआ है। अब जो सिर पर आ पड़े नहीं डरना है, जन्मे हैं तो दो बार नहीं मरना है। कुत्सित कलंक का बोध नहीं छोड़ेंगे, हम बिना लिए प्रतिशोध नहीं छोड़ेंगे। अरिका विरोध अवरोध नहीं छोड़ेंगे, जब तक जीवित हैं क्रोध नहीं छोड़ेंगे। गरजो हिमाद्रि के शिखर तुंग पाटों पर, गुलमर्ग विंध्य पश्चिमी पूर्व घाटों पर। भारत समुद्र की लहर ज्वार भाटों पर, गरजो गरजो मीनार और लाटों पर। खंडहरों भग्नकोटों में प्राचीरों में, जानवी नर्मदा यमुना के तीरों में। कृष्णा कछार में कावेरी कूलों में, चित्तौड़ सिंहगढ़ के समीप धूलों में। सोए हैं जो रणबली उन्हें टेरोरे, नूतन पर अपनी शिखा प्रत्न फेरोरे। झकझोरो झकझोरो महान सुप्तों को, टेरो टेरो चाणक्य चंद्रगुप्तों को। विक्रमी तेज असकी उद्दाम प्रभा को, राणा प्रताप गोविंद शिवा सरजा को। वैराग्य वीर बंदा फकीर भाई को, टेरो टेरो माता लक्ष्मी बाई को। आजन्म सहा जिसने न व्यंग थोड़ा था, आजिज आकर जिसने स्वदेश छोड़ा था। हम हाय आज तक जिसको गोहराते हैं, नेताजी अब आते हैं अब आते हैं। साहसी शूर रस के उस मत वाले को, टेरो टेरो आजाद हिंद वाले को।
खोजो टीपू सुल्तान कहाँ सोए हैं, अशफाक और उस्मान कहाँ सोए हैं, बम वाले वीर जवान कहाँ सोए हैं, वे भगत सिंह बलवान कहाँ सोए हैं। जा कहो करें अब कृपा नहीं रूठें वे, बम उठा बाज के सदृश व्यग्र टूटें वे। हम मान गए जब क्रांतिकाल होता है, सारी लपटों का रंग लाल होता है। जागृत पौरुष प्रज्वलित ज्वाल होता है, शूरत्व नहीं कोमल कराल होता है। वास्तविक मर्म जीवन का जान गए हैं, हम भली भांति अग को पहचान गए हैं। हम समझ गए हैं खूब धर्म के छल को, बम की महिमा को और विनय के बल को। हम मान गए वे धीर नहीं उद्धत थे, वे सही और हम विनयी बहुत गलत थे। जा कहो करें अब क्षमा नहीं रूठें वे, बम उठा बाज के सदृश व्यग्र टूटें वे। साधना स्वयं शोणित कर धार रही है, सतलज को साबरमती पुकार रही है। वे उठें देश उनके पीछे हो लेगा, हम कहते हैं कोई न व्यंग बोलेगा। है कौन मूड जो पिटक आज खोलेगा, बोलेगा जय वह भी न खड्ग जो लेगा। वे उठें हाय नाहक विलंब होता है, अपनी भूलों के लिए देश रोता है। जिसका सारा इतिहास तप्त जगमग है, वीरता वन से भरी हुई रग है। जिसके इतने बेटे रण झेल चुके हैं, शूली किरीच शोलों से खेल चुके हैं। उस वीर जाति को बंदी कौन करेगा, विकराल आग मुट्ठी में कौन धरेगा। केवल कृपाण को नहीं त्याग तप को भी, टेरो टेरो साधना यज्ञ जप को भी। गरजो तरंग से भरी आग भड़काओ, हो जहां तपी तप से तुम उन्हें जगाओ। युग युग से जो रिद्धियां यहाँ उतरी हैं, सिद्धियां धर्म की जो भी छिपी धरी हैं। उन सभी पावकों से प्रचंड तुम रण दो, शर और चाप दोनों को आमंत्रण दो। चिंतको चिंतना की तलवार गढ़ो रे, ऋषियों कृशान उद्दीपन मंत्र पढ़ो रे। योगियों जगो जीवन की ओर बढ़ो रे, बंदूक पर अपना आलोक मढ़ो रे। है जहाँ कहीं भी तेज हमें पाना है, रण में समग्र भारत को ले जाना है। पर्वतपति को आमूल डोलना होगा, शंकर को ध्वंसक नयन खोलना होगा। अस पर अशोक को मुंड तोलना होगा, गौतम को जय जयकार बोलना होगा। यह नहीं शांति की गुफा युद्ध है रण है, तप नहीं आज केवल तलवार शरण है। ललकार रहा भारत को स्वयं मरण है, हम जीतेंगे यह समर हमारा प्रण है। कुछ पता नहीं हम कौन बीज बोते हैं, है कौन स्वप्न हम जिसे यहाँ ढोते हैं। पर हाँ वसुधा दानी है नहीं कृपण है, देता मनुष्य जब भी उसको जलकण है। यह दान वृथा वह कभी नहीं लेती है, बदले में कोई दूब हमें देती है। पर हमने तो सींचा है उसे लहू से, चढ़ती उमंग की कलियों की खुशबू से। क्या यह अपूर्व बलिदान पचा वह लेगी, उद्दाम राष्ट्र क्या हमें नहीं वह देगी। ना यह अकांड दुष्कांड नहीं होने का, यह जगह देश अब और नहीं सोने का। जब तक भीतर की गांस नहीं गढ़ती है, श्री नहीं पुनः भारत मुख पर चढ़ती है। कैसे स्वदेश की रूह चैन पाएगी, किस नर नारी को भला नींद आएगी। कुछ सोच रहा है समय राह में थमकर, है ठहर गया सहसा इतिहास सहम कर। सदियों में शिव का अचल ध्यान डोला है, तोपों के भीतर से भविष्य बोला है। चोटें पड़ती यद रहीं शिला टूटेगी, भारत में कोई नई धार फूटेगी। हम खड़े ध्वंस में जब भी कुछ गुनते हैं, रथ के घर घर का नाद कहीं सुनते हैं। जिसकी आशा में खड़ा व्यग्र जन जन है, यह उसी वीर का स्यात वज्र स्यंदन है। अंबर में जो अप्रतिम क्रोध छाया है, पावक जो हिम को फोड़ निकल आया है। वह किसी भांति भी वृथा नहीं जाएगा, आएगा अपना महावीर आएगा। हाँ वही रूप प्रज्वलित विभासित नर का, अंशावतार सम्मिलित विष्णु शंकर का। हाँ वही दुरित से जोन संधि करता है, जो संत धर्म के लिए खड्ग धरता है। हाँ वही फूटता जो समष्टि के मन से, संचित करता है तेज व्यग्र जन जन से। हाँ वही न्याय वंचित की जो आशा है, निर्धनों दीन दलितों की अभिलाषा है। विद्युत बनकर जो चमक रहा चिंतन में, गुंजित जिसका निर्घोष लोक गर्जन में। जो पतन पुंज पर पावक बरसाता है, यह उसी वीर का रथ दौड़ा आता है। गाओ कवियो जयगान कल्पना तानो, आ रहा देवता जो उसको पहचानो। है एक हाथ में परश एक में कुश है,
आ रहा नए भारत का भाग्य पुरुष है। अंगार हार अर्पो अर्चना करो रे, आंखों की ज्वालाएं मत देख डरो रे। यह असुर भाव का शत्रु पुण्य त्राता है, भयभीत मनुज के लिए अभय दाता है। यह वज्र वज्र के लिए सुमों का सुम है, यह और नहीं कोई केवल हम तुम हैं। यह नहीं जाति का न तो गोत्र बंधन का, आ रहा मित्र भारत भर के जन जन का। गांधी गौतम का त्याग लिए आता है, शंकर का शुद्ध विराग लिए आता है। सच है आंखों में आग लिए आता है, पर यह स्वदेश का भाग लिए आता है। मत डरो संत यह मुकुट नहीं मांगेगा, धन के निमित्त यह धर्म नहीं त्यागेगा। तुम सोओगे तब भी यह ऋषि जागेगा, ठन गया युद्ध तो बम गोले दागेगा। जब किसी जाति का अहम चोट खाता है, पावक प्रचंड होकर बाहर आता है। यह वही चोट खाए स्वदेश का बल है, आहत भुजंग है, सुलगा हुआ अनल है। विक्रमी रूप नूतन अर्जुन जेता का, आ रहा स्वयं यह परशुराम त्रेता का। यह उत्तेजित साकार क्रुद्ध भारत है, यह और नहीं कोई विशुद्ध भारत है। पापों पर बनकर प्रलय वाण छूटेगा, यह क्लीव धर्म पर बाज सदृश टूटेगा। जो रुष्ट खड्ग से हैं उनसे रूठेगा, कृत्रिम विभाकरों का प्रकाश लूटेगा। वह गरुड़ देश का नाग पाश काटेगा, अरिमुंडों से खाइयां खोह पाटेगा। विद्युत जीभ से चाट भीति हर लेगा, वह तुम्हें आप अपने समान कर लेगा। रह जाएगा वह नहीं ज्ञान सिखलाकर, दूरस्थ गगन में इंद्र धनुष दिखलाकर। वह लक्ष्य बिंदु तक तुमको ले जाएगा, उंगलियां थाम मंजिल तक पहुंचाएगा। हर धड़कन पर वह सजल मेघ सहरेगा, गत और अनागत बीच व्यग्र बहरेगा। बरसेगा बन जलाधार त्रसित धानों पर, बन तड़ित द्वार छूटेगा चट्टानों पर। जब वह आएगा द्विधा द्वंद बिनसेगा, आलिंगन में अवनी को व्योम कसेगा। विज्ञान धर्म के धड़ से भिन्न न होगा, भवितव्य भूत गौरव से छिन्न न होगा। जब वह आएगा खल कुबुद्धि छोड़ेंगे, सब सांप आप ही फण अपने तोड़ेंगे। विश्वा अब गांधी पर नहीं घिरेंगे, शांति के नीड़ में गोले नहीं गिरेंगे। ढीली करो धनुष की डोरी, तरकस का कस खोलो। किसने कहा युद्ध की बेला गई, शांति से बोलो। किसने कहा और मत भेदो, हृदय वन्य के शर से। भरो भुवन का अंग, कुमकुम से कुसुम से केसर से। कुमकुम लेपूं किसे, सुनाऊं किसको कोमल गान। तड़प रहा आंखों के आगे भूखा हिंदुस्तान। फूलों के रंगीन लहर पर ओ उतराने वाले, ओ रेशमी नगर के वासी, ओ छवि के मतवाले। सकल देश में हाला हल है, दिल्ली में हाला है। दिल्ली में रोशनी शिश, भारत में अंधियाला है। मखमल के पर्दों के बाहर, फूलों के उस पार, ज्यों का त्यों है खड़ा आज भी मरघट सा संसार। वह संसार जहां पर पहुंची अब तक नहीं किरण है, जहां क्षितिज है शून्य अभी तक अंबर तिमिर वरण है। देख जहां का दृश्य आज भी अंतस्तल हिलता है, माँ को लज्जा वसन और शिशु को नक्षीर मिलता है। पूछ रहा है जहां चकित हो, जन जन देख अकाज। 7 वर्ष हो गए राह में, अटका कहाँ स्वराज। अटका कहाँ स्वराज, बोल दिल्ली तू क्या कहती है। तू रानी बन गई वेदना जनता क्यों सहती है। सबके भाग दबा रखे हैं किसने अपने कर में। उतरी थी जो विभा हुई बंदिनी बता किस घर में। समर शेष है यह प्रकाश बंदी ग्रह से छूटेगा, और नहीं तो तुझ पर पापिनी महावज्र टूटेगा। समर शेष है इस स्वराज्य को सत्य बनाना होगा, जिसका है यह न्यास उसे सत्वर पहुंचाना होगा। धारा के मग में अनेक पर्वत जो खड़े हुए हैं, गंगा का पथ रोक इंद्र के गज जो अड़े हुए हैं। कह दो उनसे झुकें अगर तो जग में यश पाएंगे, अड़े रहे तो ऐरावत पत्तों से बह जाएंगे। समर शेष है जनगंगा को खुलकर लहराने दो, शिखरों को डूबने और मुकुटों को बह जाने दो। पथरीली ऊंची जमीन है तो उसको तोड़ेंगे, समतल पीटे बिना समर की भूमि नहीं छोड़ेंगे। समर शेष है चलो ज्योतियों के बरसाते तीर, खंड खंड हो गिरे विषमता की काली जंजीर। समर शेष है अभी मनुजभक्षी हुंकार रहे हैं, गांधी का पी रुधिर जवाहर पर फुंकार रहे हैं। समर शेष है अहंकार इनका हरना बाकी है, वृक्क को दत्तहीन अह को निर्विश करना बाकी है। समर शेष है शपथ धर्म की लाना है वह काल, विचरें अभय देश में गांधी और जवाहरलाल। त्रिमिर पुत्र ये दस्यु कहीं कोई दुष्कांड रचे ना,
सावधान हो खड़ी देश भर में गांधी की सेना, बलि देकर भी बलि स्नेह का ये अमृत व्रत धारो रे, मंदिर और मस्जिद दोनों पर एक तार बांधो रे, समर शेष है नहीं पाप का भागी केवल व्याध, जो तटस्थ है समय लिखेगा उनका भी अपराध। सदियों की ठंडी बुझी राख सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है। दो राह समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। जनता, हाँ मिट्टी की अबोध मूर्तें वही, जाड़े पाले की कसक सदा सहने वाली, जब अंग अंग में लगे सांप हो चूस रहे, तब भी न कभी मुंह खोल दर्द कहने वाली। जनता, हाँ लंबी बड़ी जीभ की वही कसम, जनता सचमुच ही बड़ी वेदना सहती है। सो ठीक, मगर आखिर इस पर जनमत क्या है प्रश्न गूढ़ जनता इस पर क्या कहती है। मानो जनता ही फूल जिसे एहसास नहीं, जब चाहो तभी उतार सजा लो दोनों में, अथवा कोई दुधमुही जिसे बहलाने के जंतर मंतर सीमित हों चार खिलौनों में। लेकिन होता भूडोल बवंडर उठते हैं, जनता जब को पाकुल हो भ्रकुट चढ़ाती है। दो राह समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। हुंकारों से महलों की नींव उखड़ जाती, सांसों के बल से ताज हवा में उड़ता है। जनता की रोके राह समय में ताव कहाँ, वह जिधर चाहती काल उधर ही मुड़ता है। अब्दों शताब्दियों सहस्राब्द का अंधकार, बीता गवाक्ष के अंबर दहके जाते हैं। यह और नहीं कोई जनता के स्वप्न अजय, चीरते तिमिर का वक्ष उमड़ते जाते हैं। सबसे विराट जनतंत्र जगत का आ पहुंचा, 33 कोटि हित सिंहासन तय करो। अभिषेक आज राजा का नहीं प्रजा का है, 33 कोटि जनता के सिर पर मुकुट धरो। आरती लिए तू किसे ढूंढता है मूर्ख, मंदिरों राज प्रासादों में तहखानों में। देवता कहीं सड़कों पर गिट्टी तोड़ रहे, देवता मिलेंगे खेतों में खलिहानों में। फावड़े और हल राजदंड बनने को हैं, धूसरता सोने से श्रृंगार सजाती है। दो राह समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। धुंधली हुई दिशाएं, छाने लगा कुहासा, कुचली हुई शिखा से आने लगा धुआं सा। कोई मुझे बता दे क्या आज हो रहा है, मुंह को छिपा तिमिर में क्यों तेज सो रहा है। दाता पुकार मेरी संदीप्ति को जिला दे, बुझती हुई शिखा को संजीवनी पिला दे। प्यारे स्वदेश के हित अंगार मांगता हूँ, चढ़ती जवानियों का श्रृंगार मांगता हूँ। बेचैन है हवाएं, सब ओर बेकली है, कोई नहीं बताता किश्ती किधर चली है। मझधार है भंवर है या पास है किनारा, यह नाश आ रहा है या सौभाग्य का सितारा। आकाश पर अनल से लिख दे अदृष्ट मेरा, भगवान इस तरी को भरमा न दे अंधेरा। तम वेदिनी किरण का संधान मांगता हूँ, ध्रुव की कठिन घड़ी में पहचान मांगता हूँ। आगे पहाड़ कोपा धारा रुकी हुई है, बलपुंज केसरी की ग्रीवा झुकी हुई है। अग्निस्फुलिंग रज का बुझ ढेर हो रहा है रो रही जवानी अंधेर हो रहा है। निर्वाक है हिमालय, गंगा डरी हुई है, निस्तब्धता निशा की दिन में भरी हुई है। पांचास्य नाद भीषण विकराल मांगता हूँ, जड़ता विनाश को फिर भूचाल मांगता हूँ। मन की बंधी उमंगें असहाय जल रही है, अरमान आरजू की लाशें निकल रही हैं। भीगी खुशी पलों में रातें गुजारते हैं, सोती वसुंधरा जब तुझको पुकारते हैं। इनके लिए कहीं से निर्भीक तेज ला दे, पिघले हुए अनल का इनको अमृत पिला दे। उन्माद बेकली का उत्थान मांगता हूँ, विस्फोट मांगता हूँ,
तूफान मांगता हूँ। आंसू भरे दृगों में चिंगारियां सजा दे, मेरे शमशान में आ श्रृंगी जरा बजा दे, फिर एक तीर सीनों के आर पार कर दे, हिमशीत प्राण में फिर अंगार स्वच्छ भर दे, आमर्श को जगाने वाली शिखा नई दे, अनुभूतियां हृदय में दाता अनलमयी दे, विष का सदा लहू में संचार मांगता हूँ, बेचैन जिंदगी का मैं प्यार मांगता हूँ। ठहरी हुई तरी को ठोकर लगा चला दे, जो राह हो हमारी उस पर दिया जला दे, गत में प्रभंजनों का आवेग फिर सबल दे, इस जांच की घड़ी में निष्ठा कड़ी अचल दे, हम दे चुके लहू हैं तू देवता विभा दे, अपने अनिल विशिक से आकाश जगमगा दे, प्यारे स्वदेश के हित वरदान मांगता हूँ, तेरी दया विपद में भगवान मांगता हूँ। तुझको या तेरे नदीश गिरिवन को नमन करूं मैं, मेरे प्यारे देश देह या मन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। भूखे मानचित्र पर अंकित त्रिभुज यही क्या तू है, नर के नभस चरण की दृढ़ कल्पना नहीं क्या तू है, भेदों का ज्ञाता निगूढ़ताओं का चिरज्ञानी है, मेरे प्यारे देश नहीं तू पत्थर है पानी है, जड़ताओं में छिपे किसी चेतन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। तू वह नर ने जिसे बहुत ऊंचा चढ़कर पाया था, तू वह जो संदेश भूमि को अंबर से आया था, तू वह जिसका ध्यान आज भी मन सुरभित करता है, थकी हुई आत्मा में उड़ने की उमंग भरता है, गंध निकेतन इस अदृश्य उपवन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। वहां नहीं तू जहां जनों से ही मनुजों को भय है, सबको सबसे त्रास सदा सब पर सबका संशय है, जहां स्नेह के सहज स्रोत से हटे हुए जनगण हैं, झंडों या नारों के नीचे बटे हुए जनगण हैं, कैसे इस कुत्सित विभक्त जीवन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। तू तो है वह लोक जहां उन्मुक्त मनुज का मन है, समरसता को लिए प्रवाहित शीत स्निग्ध जीवन है, जहां पहुंच मानते नहीं नर नारी दिग्बंधन को, आत्मरूप देखते प्रेम में भरकर निखिल भुवन को, कहीं खोज इस रुचिर स्वप्न पावन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। भारत नहीं स्थान का वाचक गुण विशेष नर का है, एक देश का नहीं शील्य भूमंडल भर का है, जहां कहीं एकता अखंडित प्रेम जहां का स्वर है, देश देश में वहां खड़ा भारत जीवित भास्कर है, निखिल विश्व को जन्मभूमि वंदन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। खंडित है यह मही शैल से सरिता से सागर से, पर जब भी दो हाथ निकल मिलते आद्वीपांतर से, तब खाई को पाट शून्य में महामोद मचता है, दो द्वीपों के बीच सेतु भारत ही रचता है, मंगलमय महासेतु बंधन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। दो हृदय के तार जहां भी जो जन जोड़ रहे हैं, मित्र भाव की ओर विश्व की गति को मोड़ रहे हैं, घोल रहे हैं जो जीवन सरिता में प्रेम रसायन, खोल रहे हैं देश देश के बीच मुदे वातायन, आत्मबंधु कहकर ऐसे जन जन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। उठे जहां भी घोष शांति का भारत स्वर तेरा है, धर्मदीप हो जिसके भी कर में वह नर तेरा है, तेरा है वह वीर सत्य पर जो अड़ने आता है, किसी न्याय के लिए प्राण अर्पित करने जाता है, मानवता के इस ललाट वंदन को नमन करूं मैं, किसको नमन करूं मैं भारत, किसको नमन करूं मैं। रात यूं कहने लगा मुझसे गगन का चांद, आदमी भी क्या अनोखा जीव होता है, उलझने अपनी बनाकर आप ही फंसता और फिर बेचैन हो जगता न सोता है। जानता है तू कि मैं कितना पुराना हूं,
मैं चुका हूं देख मनु को जन्मते मरते, और लाखों बार तुझसे पागलों को भी चांदनी में बैठ स्वप्नों पर सही करते। आदमी का स्वप्न है वह बुलबुला जल का, आज बनता और कल फिर फूट जाता है, किंतु तो भी धन्य ठहरा आदमी ही तो बुलबुलों से खेलता कविता बनाता है। मैं न बोला किंतु मेरी रागिनी बोली, चांद फिर से देख मुझको जानता है तू, स्वप्न मेरे बुलबुले हैं है यही पानी, आग को भी क्या नहीं पहचानता है तू। मैं न वह जो स्वप्न पर केवल सही करते, आग में उसको गला लोहा बनाती हूं और उस पर नींव रखती हूं नए घर की, इस तरह दीवार फौलादी उठाती हूं। मनु नहीं मनुपुत्र है यह सामने, जिसकी कल्पना की जीभ में भी धार होती है, वाण ही होते विचारों के नहीं केवल, स्वप्न के भी हाथ में तलवार होती है। स्वर्ग के सम्राट को जाकर खबर कर दे, रोज ही आकाश चढ़ते जा रहे हैं ये, रोकिए जैसे बने इन स्वप्न वालों को, स्वर्ग की ही ओर बढ़ते आ रहे हैं ये। कभी की जा चुकी नीचे यहां की वेदनाएं, नए स्वर के लिए तू क्या गगन को छानता है। बताएं भेद क्या तारे, उन्हें कुछ ज्ञात भी हो, कहे क्या चांद उसके पास कोई बात भी हो। निशानी तो घटा पर है मगर किसके चरण की, यहां पर भी नहीं यह राज कोई जानता है। सनातन है अचल है स्वर्ग चलता ही नहीं है, तृषा की आग में पड़कर पिघलता ही नहीं है। मजे मालूम ही जिसको नहीं बेताबियों के, नई आवाज की दुनिया उसे क्यों मानता है। धुओं का देश है नादान यह छलना बड़ी है, नई अनुभूतियों की खान वह नीचे पड़ी है। मुसीबत से बिंधी जो जिंदगी रोशन हुई वह, किरण को ढूंढता लेकिन नहीं पहचानता है। गगन में तो नहीं बाकी जरा कुछ है अनल में, नए स्वर का भरा है कोश पर अब तक अतल में। कढ़ेगी तोड़कर कारा अभी धारा सुधा की, शरासन को श्रवण तक तू नहीं क्यों तानता है। नया स्वर खोजने वाले तलातल तोड़ता जा, कदम जिस पर पड़े तेरे सतह वह छोड़ता जा। नई झंकार की दुनिया खत्म होती कहां पर, वही कुछ जानता सीमा नहीं जो मानता है। वहां क्या है कि फव्वारे जहां से छूटते हैं, जरा सी नम हुई मिट्टी के अंकुर फूटते हैं। बरसता जो गगन से वह जमा होता मही में, उतरने को अतल में क्यों नहीं हट ठानता है। हृदय जल में सिमट कर डूब इसकी थाह तो ले, रसों के ताल में नीचे उतर अवगाह तो ले। सरोवर छोड़कर तू बूंद पीने की खुशी में, गगन के फूल पर शायक वृथा संधानता है।